हेलो फ्रेंड्स, माय यूट्यूब चैनल अभिषेक इलेक्ट्रॉनिक्स। आज की वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ 3055 एम्पलीफायर ठीक करना है फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स 3055 का एम्पलीफायर है फ्रेंड्स, 4 ट्रांजिस्टर में। प्रॉब्लम ये है फ्रेंड्स, आवाज़ ऑन करने पे फ्रेंड्स इसके दोनों चैनलों पे आवाज़ ख़राब हो रही है फ्रेंड्स। पुट पुट की आवाज़ आ रही है, हमिंग, और आवाज़ भी निकाल पा रही है सही प्रॉपर ढंग से फ्रेंड्स। दिक्कत ये है फ्रेंड्स, ये जो रेजिस्टेंस हैं इसकी जल चुकी हैं, और फ्रेंड्स इस साइड की भी, इस चैनल की भी रेजिस्टेंस जल चुकी हैं फ्रेंड्स। इन रेजिस्टेंस को मैंने नीचे से लगा दिया है फ्रेंड्स, और इस रेजिस्टेंस को भी निकालूंगा फ्रेंड्स और इसको चेंज कर दूंगा फ्रेंड्स। ये जो रेजिस्टेंस है फ्रेंड्स, ये जो 5 वोल्ट के नीचे लगी हुई है फ्रेंड्स, इन रेजिस्टेंस के ख़राब होने के कारण आवाज़ का सेंटिमेंट ख़राब हो जाता है फ्रेंड्स। अगर आपके एम्पलीफायर में ये प्रॉब्लम आ रही है फ्रेंड्स, तो इन रेजिस्टेंस को चेंज कर दो और आवाज़ एकदम बढ़िया तरीके से आएगी फ्रेंड्स।